मैं हूँ प्रमिला पारखी सिंह। बच्चों बहुत बहुत प्यार। सिंह मैडम की कलम से बाल विकास में आपका स्वागत है। मेरी स्वरचित कहानी। मैंने एक तोता पाला। जब वो बड़ा हुआ तो कहने लगा, मम्मी मैं विदेश पढ़ने जाऊंगा। पढ़ने में तेज़ था। मैंने भी कहा ठीक है। वह न्यूयॉर्क चला गया। वहाँ उसने पीएचडी कर ली और प्रोफेसर बन गया। जब यूनिवर्सिटी में लेक्चर देता था तो हरी मिर्च की ज़रूर बात करता। आप लोग भी हरी मिर्च खाओ और बुद्धि तेज करो। एक दिन उसे मम्मी की बहुत याद आई। उसने मम्मी को फ़ोन किया। मम्मी सो रही थी। मम्मी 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 जल्दी से उठी। मम्मी मम्मी सुनकर भाव विभोर हो गई। बोली, तुम यहाँ से क्यों चले गए? तोता बोला, मम्मी मैं जल्दी आऊँगा। मम्मी मुझे एक बात कहनी है। मैं कोयल के साथ शादी कर रहा हूँ। मैंने उसको भी मॉम नहीं मम्मी कहना सिखला दिया है। मम्मी कोयल ये भजन बहुत अच्छा गाती है। मिस्री से मीठा है मेरे प्रभु का नाम, मिस्री से मीठा है मेरे प्रभु का नाम। अच्छा मम्मी, प्रणाम। यदि मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। थैंक यू।